ये आवाज है उन हजारों मोरों और पशु पक्षियों की जिनका घर उजाड़ा जा रहा है। हैदराबाद के लंग्स कहे जाने वाले कंचीगाची बोली 400 एकड़ फॉरेस्ट लैंड को जेसीबी से हटाया जा रहा है क्योंकि गवर्नमेंट वहां पर बिल्डिंग्स बनाना चाहती है और जिसकी वजह से 450 स्पीशीज का घर उजाड़ा जाएगा। ये सिर्फ हैदराबाद की कहानी नहीं है। देश में 13,000 वर्ग किलोमीटर यानी 10 दिल्ली जितना फॉरेस्ट एरिया खतरे में है। ऊपर से देश में हीट वेव और इतनी ज्यादा गर्मी बढ़ती जा रही है। क्या अपने स्वार्थ के लिए इनका घर तबाह करना जरूरी है? और इनका ही क्यों यह पेड़ नहीं रहे तो हम कौन सा चैन से जीने वाले हैं? जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर करें।